ब्रेक नंतर वळूया पुढील बातमीकडे बातमी आहे पुणे शहरातून जे प्रतिनिधी अजर कादरी आमच्या सोबत लाईनवर जुळलेले आहेत जाणून घ्या त्यांच्याकडून सविस्तर बातमी नमस्कार मी मराठी मध्ये आपलं स्वागत आहे आज आपण आलेलो आहोत विश्रांतवाडी पोलीस स्टेशन या ठिकाणी या ठिकाणी दोन तीन दिवसापूर्वी एक युवक नाम आहे आमिर सय्यद अमीर सय्यद नावाचा मुलगा त्याचा या ठिकाणी आपण बघू शकता की पोलीस स्टेशन आहे आणि याच ठिकाणी त्या आमिर सय्यदला मारण्यात आलं होतं त्याला दगडाने ठेचून या ठिकाणी टाकण्यात आलं होतं आणि आपण बघू शकता कि वॉकिंग डिस्टन्स वर हाकीच्या अंतरावर विश्रांतवाडी पोलीस स्टेशन आहे आणि या ठिकाणी त्याचा गंभीर मारण करण्यात आली होती आणि काल त्याचा दुर्दैवी मृत्यू झालेला आहे आणि या संदर्भात त्यांचे नातेवाईक विश्रांतवाडी पोलीस स्टेशन या ठिकाणी आले होते आणि जोपर्यंत याला न्याय मिळणार नाही तो तोपर्यंत आम्ही त्याचे बॉडीवर अंत्यसंस्कार करणार नाही अशी त्यांची अपेक्षा होते होतं पण पोलीस निरीक्षक साहेब आहेत यांनी त्यांना आश्वासन आश्वासन दिल्यानंतर आता आमिर सय्यदचे जे घरचे लोक आहेत त्यांनी त्यांच्या आश्वासनाला मान देऊन आता ते आमिर सय्यद वर अंत्यविधी करण्यास निघालेले आहेत पुलिस आश, आश्वासना वाला विश्वास है अभी आप लोग सब यहाँ पे जमे तो परसों दिन भी जो हुआ था उसके बाद में अभी ससुर में उनका जो इंतकाल हुआ है उसके बारे में आप लोग यहाँ पे क्यूँ जमे इतने सब क्यूँकी हम लोग को अभी यहाँ पे इसके लिए आए हम लोग क्योंकि उसको बहुत ऐसा मारा पीटा गया और उसने ये बोल रहा था भी नहीं उसको पकड़ के यहाँ से लेके गए हम लोग खुद अभी फुटेज देखे फुटेज बताए पुलिस वाले लोग लेकिन और दो तीन फुटेज जो नहीं बताए बताएंगे बोले उन लोग हम लोग लिए यहाँ पे आए क्या हम लोग को जो जो वाइन शॉप के इधर जो जो उसने मिला है लोगों ने हमको थे तो हम पुलिस वालों को ये बताए हमारी थोड़ी मदद करो अभी आगे की जो इतना हो गया हो गया अभी आगे जो और प्रोसेस है तुमने तो उसको तीन दिन में जेल कस्टडी कर दी मानना है लेकिन अभी जो आगे जो प्रोसेस है जो, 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 जो आगे का वाइन शॉप का फुटेज है और प्लस उसके साथ में जो लड़के लोग घूमते थे या कौन है तो उनका सब फुटेज निकालो तो पुलिस लोगों ने हमसे बोले क्या बाबा हम तुम्हारी मदद करेंगे तो हमने भी उनको बोले वो छुटना नहीं बनता अगर वो उनको छुटता है तो उसकी जिम्मेदारी आप हो तो फिर अभी इतनी सब बात होने के बाद पुलिस वालों ने क्या कहा आपसे पुलिस वाले कहा हम, हम लोग तुम्हारी मदद करते, करते मदद हम लोग पूरी मदद करते जैसा मनता वैसी मदद करते हम लोग पुलिस वाले ऐसा कुछ नहीं अभी बोल रहे हो हम लोग ने उनके ऊपर भरोसा रखे उनके ऊपर भरोसा रख के हम जा रहे हैं जा रहे उसका जो भी है सब उसका इंतकाल का हाँ, सब कर नहीं हो रहा है कुछ नहीं, भी हो नहीं हो रहा है तो फिर तो हम, तो हम लोग वापस कुछ करेंगे आगे का प्रोसेस कुछ अभी आप जाके आप जो अंत्य विधि जो उनका है दफन का वो सब अभी आप करने वाले जो आपका जो अभी जो डिसीजन था वो सब आपने पीछे ले लिया बराबर है डिसीजन पीछे नहीं लिया ये डिसीजन पीछे नहीं खाली उनसे जो रिक्वेस्ट करने आए थे हम लोग उन हमारी रिक्वेस्ट सुने हैं वो रिक्वेस्ट पे वो फॉलो करने वाले हैं वो बोल के हम लोग अभी जा रहे हैं हम तो क्यू? बहुत बड़ी जान चली गए हमको मालूम है हमारी जान ऐसी चली गई ली की हम खुद आधे मर गए ले हम, मैं तो कैसा संभाल रही सबको मेरे को खुद को मालूम है मैं खुद को भी संभाल नहीं पा रही बस हम लोग को यही रिक्वेस्ट है कि उसको छुटना ममतज नहीं हो वो बिल्कुल छुपना नहीं मांगता हमारी जान इतनी बड़ी ना वो अंदर, है रहता है वो, घर, वो अंदर रहता है अंदर से वो घर जो हादसा हुआ उसकी जो फैमिली रहती है उनसे भी पूछताछ करिए उनसे भी सब कुछ करिए मेरा भी ये राय है कि उनसे भी पूछताछ करिए जब उनके फुटेज में जब दोस्त लोग मिलते हैं वो भी और वो अंदर उनके घर वाले रहते उनसे भी पूछताछ करिए बस मेरा मान ये है तो गुनेगार है गुनेगार कैसा रहता नीचे मुंडी डाल के आता उस सर उठा हाँ रहा है, है, वो। तो हमारी जान जला रहा है बच्चे को के। के देख उस, अभी लास्ट हम लोग उसका जाके कर रहे क्योंकि हम लोग उसको ज्यादा वो पहले से बहुत परेशानी में निकाला उसने ये पाँच दिन उसको अभी और परेशानी नहीं देने का हम लोग ये पीछे नहीं ले रहे

जब हम लोग उसको पूछने गए तो ऐसा तो करने का वो मैं गया हूं, अंदर मैं उसका भाई हूँ सौ रुपए की नोट है सदका निकालने जा रहे हैं तो वो टाइट पकड़ता है टाइट पकड़ के फिर हल्लू से छोड़ता है ऐसा तो मैं वो नोट लेता हूँ फिर मेरा हाथ पकड़ता है नहीं इंजेक्शन मार रहे थे हम लोग खड़े ले इधर तो ऐसा करता है वापस ये सब कर रहा है मैं उसको पूछ रहा हूँ कौन मारा रे कौन मारा तो हाथ उठाता है ऐसा ऐसा सा करता है ऐसा ऐसा सा करता है ऐसा बोल नहीं पा रहा है लेकिन अंदर से सब महसूस कर रहा था सर मैं तो, तो वही बोलूंगा पुलिस वाले बहुत थी उसको जीने की उम्मीद इसने ऐसा मारा ना कि उसकी हिम्मत टूट गई और चले गए हम लोग कुछ छोड़ के यह सगड़ा प्रकरण समझता कि कुठे पोलिसांचा वचक गुन्हेगारी प्रवृत्तीवर राहिलेला नसल्याचा दिसून येत आहे तर पुण्यामध्ये वारंवार अशा घटना समोर येत आहेत दर दोन तीन दिवसांनी एखादा मर्डरची बातमी आपल्याला बघायला मिळते तर याच्यावर विराम कधी लागणार आणि पुण्याचे जे पोलीस आयुक्त साहेब आहेत याच्यावर काय निर्णय घेतील हे पाहण्यासारखी गोष्ट आहे मी अजर कादरी मी मराठी पुणे यानंतर इथे थांबूया माझ्या घडामोडीसाठी पाहत राहा मी मराठी बातमी महाराष्ट्राची